कितना टाइम है भाई शनि मंडल में आने को। हम तो यार पहले तो हमारे इधर बहुत टॉप बैंड थी, लेकिन अभी तो अभी के हाल में तो सब राजपीपला साइड के सभी बैंड टॉप हो चुके हैं। सभी बैंड वालों का मार्केट घटा दिया है राजपीपला वालों ने। तो बहुत बढ़िया, बहुत धमाका कर रहे हैं राजपीपला वाले आज के हाल में। हमारे एमएच की बैंड की तो कोई डिमांड ही नहीं रही आज के साल में। तो बहुत साउंड भी वैसा यूज करते हैं सब लोग, बहुत धमाका करे। उमर पाड़ा, डेडिया पाड़ा और सबके फातारी फिरा दी उन राजपीपला वालों ने। साउंड ही ऐसा है, दो साउंड पे चलती है बैंड। का साउंड सुना था दोस्त, बहुत बढ़िया। और बताओ दोस्तों कुछ नई जुनी बातें। माना खावा जी कुछ नहीं, बाकर में कर खाई ली ने जब हामद का खाना ना ताजा खावा आने हमारा गुजरात वाला भाई ने भी केव छे कि तमे जमी लीधो के नहीं। तमे पण जमी लीधो, हमें तो बाकी छे, हमें प्रोग्राम में जैन जमसू। और हमारे एमपी से भी बहुत लोग है यहाँ पे, बहुत मतलब हो गए 2 4 10 12। उनको भी हिंदी में बोलूंगा, खाना मीना खा लेना भाई। रॉकी स्टार भाव नीलू, ठीक है नीलू। दोस्तों इस साल तो रॉकी सबका सपाटा फिरा देंगे। हमने सुना है रॉकी का साउंड, रॉकी के आगे कुछ नहीं चलेगा इस साल में, देख लिया भाई। अभी तो साउंड बहुत तगड़ा बज रहा है। सीजन में बिगड़ा तो बिगड़ा, नहीं तो फिर ना सबकी फातारी फिरा देंगे वो। मैं लाई सुन के आया था, कोई किसी बैंड का साउंड पे ऊपर तुमका बोलना नहीं, ये अच्छा साउंड बज रहा है। दोस्तों मैं लाइव बात कर देता हूँ। हम बोरदा में हमारी गाड़ी खराब हुए थे और वो बाल हमें बजा रहे थे उधर की साइड में, तभी बोरदा में वॉल्यूम आ रहा। तो आप समझ सकते हो कि रॉकी का साउंड कैसा है दोस्त। 20 किलोमीटर पे आवाज आ रहा था रॉकी स्टार का, 20 किलोमीटर समझ जाओ तुम। बहुत तगड़ा साउंड बना लिया इस बार रॉकी स्टार। मला भी ली जावा आशीष बाबा, मैं नंदुरबार पहुंची गया। एक चाले रॉकी चाले। कब हो भाई, हम तो अभी नंदुरबार पहुंचने वाले। तुम कहाँ पर जा रहे हो भाई? हम प्रोग्राम में जा रहे हैं, आपका साउंड लगाओ भाई। हम भी लगाएंगे भाई। जय बजरंग बैंड का भी साउंड कैसे है भाई? वो भी अच्छा है भाई, मीडियम साउंड अच्छा बज रहा है उनका भी। ऐसा तो सब बैंड का साउंड अच्छा ही बजता है, लेकिन कंपटीशन आता है ना, तो कंपटीशन में हार जीत होती रहती है किसकी भी, इसलिए साउंड। राहुल के साथ बोलो यार तुम ज्वाइन कर लाइव। नहीं भाई नहीं बात हो सकती, सॉरी। एक चाले के चाले। अरे नीलेश भाई कहाँ जा रहे हो? हम प्रोग्राम में जा रहे हैं भाई, शनिवार रही। मेरा कॉलेज आया, मेरा इस कॉलेज में था मैं। मारा कपड़ा मैचिंग करवा छे मारा कपड़ा मैचिंग करवा छे, मारा माडला मैचिंग મળવા છે। तो डायरा
प्रोग्राम आ रही है केला में को प्रोग्राम पास के येणार आमको लो अरे हमें फोन के देता माई कम नहीं है भाई सावन किंग नहीं वॉइस किंग होना चाहिए केला माने मानने वाले हाँ